युद्ध के मैदान में हजरत अली रहा अपने दुश्मन का सामना करते हुए एक भयंकर संघर्ष छिड़ जाता है। तलवारें बजती हुई मार से मिलती हैं। अराजकता के बीच अली रंदम बेजोड़ कौशल के साथ आगे बढ़ते हैं। हर प्रहार सटीक और शक्तिशाली। योद्धा चिल्लाते हैं और स्टील टकराता है, क्योंकि लड़ाई उनके चारों ओर तेज हो जाती है। जीत दांव पर है। अंतिम निर्णायक चाल के साथ अली अपने प्रतिद्वंद्वी को हरा देते हैं, उसे जमीन पर लाते हैं। युद्ध के मैदान में अली अपने गिरे हुए दुश्मन पर हावी हैं, तलवार उठाई हुई। जीत आसन्न है। जैसे ही अली रातम प्रहार की तैयारी करते हैं, हवा तनाव से भर जाती है। उनकी निगाहें अडिग रहती हैं। प्रतिरोध भड़क उठता है, दुश्मन थूकता है। अली रदाब्स के चेहरे पर निर्देशित घृणा का एक हताश कार्य।